अस्सलाम वालेकुम। आपके लिए है, बिना आवाज़ के रोना बड़ा दर्दनाक होता है। बेटियां खुदा का दिया हुआ खूबसूरत तोहफ़ा है। खुदा के लिए बेटियों के सामने बेटा ना मांगा करें। इश्क तो वो था कि इश्क ने अज़ान ना दी तो खालक ने सुबह ना की। माशाअल्लाह। सूरत यूसुफ हमें बता रही है कि सब्र करने वाले लोग खूबसूरत अख्ताम पाएंगे।